السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قل إني أريد أن أعبد الذين تدعون من دون الله. صدق الله العظيم. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه صلى الله عليه وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عزیزان محترم، اس سے قبل کے جمعہ میں آپ حضرات کے سامنے اسلام اور تصور شرک کے حوالے سے شرک کی جو ہے نا اقسام بیان کی گئی تھی، درجے بتائے گئے تھے کہ شرک کے تین درجے ہیں: ایک تو اللہ کی ذات میں کسی کو شریک کرنا، یعنی جس طرح اللہ رب العزت خدا ہے اسی طرح مخلوق میں سے کسی کو خدا جاننا یا ماننا، یا خدا ہونے کا عقیدہ رکھنا مخلوق میں سے کسی کے تعلق سے، یہ اللہ کی ذات میں شرک کی صورت ہے، یہ بالکل واضح بات ہے. اور دوسرا، اللہ تعالیٰ کی کتاب میں کسی کو شرک کرنا، کسی کو شریک کرنا، یعنی اللہ جاننے والا ہے اور اللہ قدرت رکھنے والا ہے، اللہ حاجت روائی کرنے والا ہے. حاجت کے معنی ضرورت، حاجت روائی مطلب ضرورت پوری کرنے والا ہے. تو بندہ بھی جانتا ہے، بندہ بھی کچھ قدرت رکھتا ہے، اور بندہ بھی کسی ضرورت کی، غریب کی ضرورت کی تکمیل کرتا ہے. لیکن یہاں فرق یہ ہے کہ بندے میں جو بھی خوبی ہے، خواہ وہ علم کی ہو، قدرت کی ہو، یا ضرورت کی تکمیل کی ہو، اگر اس کی ذاتی اگر وہ تصور کرتا ہے خدا کی، جس طرح خدا کا علم جس طرح ہے، خدا کی قدرت جیسی ہے اور خدا کی حاجت روائی جیسی ہے، اللہ کی ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، تو اگر کسی مخلوق میں سے کسی کے تعلق سے اگر کوئی یہ تصور رکھتا ہے کہ مخلوق میں جو صفات ہیں، جو خوبیاں ہیں، جو کمالات ہیں، وہ اللہ کی طرح ہیں اور اس کی ذاتی ہیں، کسی نے اس کو عطا نہیں کی، اگر یہ خیال رکھتا ہے تو پھر یہ شرک ہے، کیونکہ اس نے بندے کو خدا کے برابر، مخلوق کو خالق کے برابر کھڑا کر دیا. کیوں؟ اس لیے کہ خدا کے تعلق سے بھی وہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اس کے اندر جو بھی کمالات ہیں اس کے ذاتی ہیں، بندے کے تعلق سے بھی یہی وہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اس کے جو بھی کمالات ہیں اس کے ذاتی ہیں. تو لہٰذا ذاتی ہونے میں کیا کر دیا؟ خدا کو اور بندے کو شریک کر دیا، لہٰذا یہ شرک کی صورت ہے. لیکن دوسری طرف اگر کوئی یہ خیال کرتا ہے کہ اللہ کی جو بھی خوبیاں ہیں، جو بھی کمالات ہیں، جو بھی صفات ہیں، وہ اس کی ذاتی اور لامحدود ہیں، اس کو کسی نے دی نہیں، وہ اس کی ذاتی ہے، لامحدود ہے، اور بندے کے اندر جو بھی فضائل و کمالات ہیں وہ اللہ کی عطا کرتا ہے اور محدود ہے، اگر یہ کوئی تصور کرتا ہے تو یہ شرک نہیں بلکہ توحید ہے. یہ شرک نہیں بلکہ کیا ہے؟ توحید ہے. کیوں وہ توحید کیوں ہے؟ اس کی وجہ میں آپ کو بتاتا چلوں. خیر، اس بارے میں نے گفتگو تفصیلی طور پر قرآن و حدیث کی روشنی میں سابقہ جمعہ میں کر دی ہے، ذات اور صفات کے شرک کے متعلق. ایک بار بتاتے ہوئے آگے شرک کی تیسری صورت جو ہے مسئلہ جان کے پر بات کرتا چلوں. تو عزیزان محترم، تو آپ ایک جگہ شرک کو
लोग रहे हैं, यानी अगर बंदे के अंदर जो कमालात हैं वो उसके साथी हैं और लामहदूद है अगर ये कहते हैं तो फिर आपने उसको खुदा के बराबर साबित कर दिया, क्योंकि खुदा के जो फजाइल हैं, जो कमालात हैं, जो सिफात हैं वो साथी हैं और लामहदूद, ये शिर्क है। लेकिन बंदे के अंदर जो भी खूबियाँ हैं वो अल्लाह की अता करता है, अल्लाह की दी हुई है और महदूद है, अगर ये आप समझते हैं तो ये शिर्क नहीं बल्कि तौहीद है। क्यों? इसलिए कि जब आप ये तसव्वुर करते हैं कि किसी के अंदर इल्म हो, कुदरत हो, ज़रूरत की तकमील की जो कुदरत है वो तमाम चीज़ें कोई ज़रूरत की तकमील बंदा करता है तो अल्लाह के देने की वजह से अगर करता है ये समझ रहे हैं तो नतीजा क्या निकला कि अल्लाह देने वाला हुआ, बंदा देने वाला, अल्लाह देने वाला हुआ, बंदा लेने वाला हुआ। जो लेने वाला होता है वो मोहताज होता है, जो देने वाला होता है वो बेनियाज होता है। देने वाला जो होता है वो बेनियाज होता है। ये अल्लाह और बंदे से हटकर मैं मखसूस में आपको बता रहा हूँ मिसाल के तौर पर समझाने के लिए, मोहताज और बेनियाज का मसला समझाने के लिए मखसूस में आप मिसाल देता हूँ, मगर इसको अल्लाह से कंपेयर करने की जरूरत नहीं है। समझाने के लिए मिसाल दे रहा हूँ, आप करोड़पति हैं, आपको अल्लाह ने बहुत बड़ा दौलत दिया, एक गरीब आकर आपके दर पर सवाल किया, बहुत गरीब है, उसके पास माल दौलत कुछ नहीं है, खाने के लिए कुछ पैसे वगैरह भी नहीं है, वो आप पर सवाल किया, आपने उसको निकाल कर 100 का नोट दे दिया, तो आप देने वाले हुए और वो गरीब लेने वाला, वो मुहताज था, जरूरतमंद था, आपके सामने उसने हाथ फैलाया और आप 100 रुपए की आपको जरूरत नहीं थी, आप उससे बेनियाज थे, आपने उसको 100 रुपए दे दिए, तो देने वाला जो है वो बेनियाज होगा, वो मोहताज नहीं होता। बेनियाज माने मोहताज की जिद, जिसको जरूरत नहीं होगी। तो अल्लाह देने वाला है, बिना तस्बीह और तमसील अल्लाह देने वाला है, और आप बंदे आप वली हो, सरकार हो, किसके भी ताल्लुक से आप लेने वाले का अकीदा रखते हैं तो देने वाला बेनियाज होता है, लेने वाला मोहताज होता है। तो आप ये अकीदा रखते हैं कि बंदे के जो भी कमालात हैं वो अल्लाह के दिए हुए हैं तो बंदा मोहताज हुआ और अल्लाह बेनियाज। तो आपने बंदे की मोहताजी और अल्लाह की जो है ना बेनियाजी को ऐलान जो है ना आपने किया अपने अकीदे के जरिए से, और हकीकत में अल्लाह की शान बेनियाजी की है, बंदे की शान मोहताजी है। कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया या अय्युहन नास अंतुमुल फुकरा इला अल्लाह वल्लाहु अल-गनीयुल हमीद, के जो है ना ऐ लोगों तुम अल्लाह के मोहताज और अल्लाह बेनियाज, और अल्लाह बेनियाज है। तो मोमिन का जो अकीदा है कि बंदों के अंदर जो भी खूबियां है वो अल्लाह की दी भी है और अल्लाह के अंदर जो भी सिफात है वो उसके जाती है, तो अगर ये तसव्वुर करता है तो ये अकीदे से वो ये साबित कर रहा है कि बंदा मोहताज है और खुदा पे नियाज है, और यही कुरान की तालीम भी है, जैसा कि मैंने कुरान की भी आयत आपके सामने बयान किया, और यही आयत तौहीद है। तो ये शिर्क नहीं हो सकता। अगर ये फर्क जहां नहीं किया गया, इल्म की कमी की वजह से हो, फहम की कमी की वजह से हो, ये फर्क नहीं समझ कर जो है ना बहुत से लोग जो है ना जो मुशरिकीन और कुफार के ताल्लुक से जो कुरान करीम में आयत है वो मोमिनों पर फोक कर अच्छे खासे मोमिन को मुशरिक बना दिया। जो आयतें मुशरिकाना जो अकीदे कुफार पे थे, जरा उन्होंने ये भी नहीं देखा कि ये बोलने वाला मोमिन है, कलमा जो है वो कुफार और मुशरिकीन थे, ये खुदा का रसूल पाक का गुलाम है, वो बोलने वाले जो है वो रसूल पाक के दुश्मन थे, तो ये भी तमीज नहीं कर सकते। क्यों? इल्म जिहाद या तासुब परस्ती या एक जहन बना लिए कि ये बोलना है, ये करना है, ये कुछ फायदे बना लिए, कुछ कंपाउंड बना लिए, कुछ जो है ना ऐसे बना लिए कि जो है ना जैसे कि बोलते हैं जो आप जो है ना डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर क्या करता है, तशखीस की बुनियाद पर सर में जरा दौरा, पेट में जरा दौरा, उसकी वजह क्या होता था, क्या किस प्रदूल से पेट में जरा दौरा या बदहजमी की वजह से हो रहा है या कुछ जो है ना अपेंडिक्स की वजह से हो रहा, डॉक्टर सही जानता उसकी सही दवा देता, मेडिकल स्टाफ पहले क्या करने का हो सकता है आदमी के बारे में से या गैसेस से होने वाले पेन किलर देता। तो ये जो मोमिनीन को काफिरों की जो आयत है कुरान करीम में मोमिन काफिरों और मुश्रिकों के ताल्लुक से नाजिल हुई, उनको लाकर मोमिनीन को थोकना बजाय किसी अमल को देखकर, ये ऐसा ही है मेडिकल स्टाफ वाले की मिसाल है जिसकी गोली कभी दाग भी कर सकती है कभी नहीं भी कर सकती, लेकिन डॉक्टर मर्ज की तशखीस की बुनियाद पर देता है उसकी दवा सही तौर पर काम जो है करती है, सही मर्ज को दफा कर सकती है, ये मर्ज बढ़ इसको नहीं समझते बहुत।
तरह गलत बेटियां पैदा हो गई और इसे नतीजा क्या निकला, इन उसको मुशरिक बोल दिया और इसको काफिर बोल दिया, मुसलमान को मुशरिक बना दिए। वो आखिरत का तो मुआखदा अपनी जगह है, वो जवाब दे तो अपनी जगह है ही है, लेकिन आपस में एक दूसरे में सिवाय रंजिशें बढ़ने के और कुछ नहीं हुआ, नफरतें बढ़ने के और कुछ नहीं हुआ। अब आपको कोई मुशरिक बोला, आप ग्यारहवीं शरीफ करें तो आपको मुशरिक बोल दिया, मेरा तो भी बना रहे थे मुशरिक बोल दिया, तो मुशरिक करो आप उसको भी बोलो। जाहिर सी बात है जो बोला उसके तालुक से आपके दिल में खराबी आ जाती है, पहले बोलने वाले को चाहिए कि वो तहकीक से करे। तो इस तरह सिवाय जो है ना खराबी और निंदिशों और दिलों की जो है ना उनके अंदर अदावत पलटने की और कोई चीज नहीं होती, और ये बोलने वाले भी गैर जिम्मेदार लोग, पहले इल्म नहीं है, इल्म से कोई दूर का वास्ता भी नहीं है बल्कि इल्म की दूरी है। तो खुदा की बात में तो मुआखदा है ही है, लेकिन हमारे अंदर को भी इंतजार का हुआ भी जिस बल पहले ये गुजारिश के बाद अब आइए मैं शिर्क का तीसरा दर्जा अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक करना, ये भी शिर्क है। अब अल्लाह की इबादत में शरीक करने का मतलब क्या है? मतलब किसी के सामने सजदा करना, किसी के सामने सजदा करना, या किसी के नाम पर जानवर जुबा करना, या किसी के नाम का रोजा या इबादत करना, या किसी के नाम पर जानवर अल्लाह की इबादत में शिर्क की सूरत है। लेकिन यहां भी बहुत सी गलत फहमियां पाई जाती। वजह क्या है? सबसे पहले अल्लाह के अलावा किसी को सजदा करना। अब आमतौर पर हम देखते हैं कि कुछ अनपढ़ जाहिल लोग जो नावाकिफ है वो बुजुर्ग अजीज की मजार पर जाकर सजदा करते हैं। मैंने खुद भी देखा। तो लिहाजा बात करते हैं सजदा, बाज इल्म रखने वाले नहीं भी करते और बाज जो है सिर्फ गोसा लेते हैं। बहरहाल मुख्तलिफ वहां पर आपको जो है ना ये आमाल मिलेंगे, बाज दूर से ज़ियारत करते हैं अपने सर को नहीं बल्कि दिल को कदमों में डाल देते हैं गुजर के, और बाज जो है सिर्फ गोसा लेते हैं, और बाज जो है बिल्कुल नाक और पेशानी जमीन पर क्या कर देते हैं, टिका देते हैं, सजदा करते हैं। खैर आखिरी सूरत जो है जो शिर्क के ज्यादा करीब नजर आती है, नहीं नहीं रहम करके मेरी बात को गौर करें, आखिरी सूरत नाक और पेशानी जमीन पर टेक देना किसी गुजर की मजार के सामने सजदा करना, जैसे नमाज में करते हैं उसको लीजिए। आखिरी सूरत पे बात कर रहा हूँ, पहले दोनों में गुंजाइश हो सकती है, गुंजाइश जानी है वहां से बात उठा रहा हूँ। तो जो ना अगर कोई आदमी सजदा कर रहा है किसी गुजर की मजार के पास जाकर, तो हर सजदा अगर वो मोमिन है कलीमा वो है सजदाते हैं तो हमें उससे बहस मुशरिक है तो हमें उससे बहस, अगर मोमिन है वहां सजदा कर रहा है तो उसको सिर्फ जाहिरी सूरत पर देखकर उस पर मुशरिक करार देना ये बिल्कुल गलत है, ये मुशरिक करार देना बिल्कुल गलत है। क्यों? इसलिए कि सजदा दो किस्म का होता है। एक सजदा ताजीम की गर्ज से होता है, जिसके सामने सजदा कर रहे हैं ताजीम की गर्ज से होता है, और एक सजदा इबादत की गर्ज से होता है। एक सजदा सामने वाले की ताजीम की गर्ज से होता है, और गौर से सुनिए, बहुत मुख्तलफ यही मसला जमाने में बन गया है। अगर इसको हम संजीदगी से गौर करें तो इंशाल्लाह बहुत सारे हमारे झगड़े खत्म होंगे। तो ये जो है ना एक सजदा ताजीम की खातिर होता है, अजमत सामने वाले की बुजुर्गी का को मद्देनजर रखते हुए होता है, और एक सजदा इबादत की खातिर होता है सामने वाले को खुदा समझ। तो आमतौर पर जो बुजुर्गान दीन की मजा जो सजदे ताजीम का जो सजदा होता है, ताजीम का जो सजदा होता है, 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलातु तस्लीम ने में से किसी ने भी ये तालीम नहीं दी कि इबादत का सजदा अल्लाह के अलावा किसी को करे। इबादत का सजदा तो सिर्फ अल्लाह के लिए होता है, अल्लाह को जो सजदा किया जाता है उसको माबूद मानकर, खुद को आप को मानकर, उसको खालिक मानकर, खुद को मखलूक मानकर, उसको पैदा करने वाला मानकर, खुद को बंदा मानकर जो है ना, ये सजदा जो अल्लाह के सामने किया जाता है ये सजदे इबादत कहलाता है, इबादत का सजदा कहलाता है। और 1,24,000 अंबिया अलैहिस्सलातु तस्लीम ने की तालीमात को अगर आप जो है ना उठा कर देखे तो किसी ने भी ये तालीम नहीं दी कि अल्लाह के अलावा किसी के सामने इबादत का सजदा किया जाए, जिसकी तालीम किसी नबी ने नहीं दी। और हमारी उम्मत में भी, सरकार की उम्मत में भी, अगर कोई किसी गैरुल्लाह के सामने, अल्लाह के अलावा किसी मखलूक के सामने, हाँ वो इंसान हो, बुजुर्ग हो, सरकार हो, या कोई दरख्त हो, कोई भी हो, उनके सामने अगर इबादत की नीयत से सजदा करता है तो वो मुशरिक है, इबादत की नीयत से सजदा करता है तो मुशरिक है। अब रहा दूसरा सजदा जो ताजीम का है, साबिका पूरी उम्मतों में सजदा ताजीम जायज था,
सलाम को सजदा करो। और तो उसके बाद क्या हुआ नतीजा? बस उन्होंने सजदा किया, कौन? फरिश्तों ने सजदा किया। उसके बाद क्या हुआ? इल्ला इबलीस, इबलीस ने सजदा नहीं। क्यों? ये सजदा कौन सा था? ये सजदा कौन सा था? इबलीस क्यों नहीं किया? दो बात है, ये सजदा इबादत का सजदा नहीं था, बल्कि ये सजदा ताजीब का सजदा था। ये सजदा ताजीब का सजदा था। आप बोलेंगे वो कैसा सजदा? आप अपने तौर पे बोलिए तो हो गया क्या? नहीं, इबलीस सजदे से इनकार किया। इनकार करके क्या बोला? वजह पूछी गई उससे कि क्या तू सजदा नहीं किया? तो बोला आना खैरुम मिनहु, मैं उनसे बेहतर हूं, उनसे ज्यादा अज़मत वाला हूं। वजह क्या है? अलग तरी मिन नारी व खलक्तहु मिन तुरान, क्या है कि तूने मुझे आग से पैदा किया, आदम को मिट्टी से पैदा किया, लिहाजा आग मिट्टी से अफजल होती, हमें आदम से अफजल हो, और एक अफजल होकर मेरा मर्तबा ज्यादा होकर मैं कम मर्तबे वाले के सामने सजदा नहीं कर सकता। तो ये बता रहा है अंदाज, इबलीस का अंदाज इनकार की वजह बता रही है कि आदम अलैहि सलाम को जो सजदा करवाया गया इबादत की लफ्ज से नहीं, तादीम की लफ्ज से करवाया, तादीम की लफ्ज से, क्योंकि उसने ये नहीं कहा जवाब में मैं सजदा नहीं करने की वजह ये नहीं बताई। सजदा सिर्फ इबादत सिर्फ अल्लाह के लिए होती है या अल्लाह गैरुल्लाह है, मैं इनका सजदा नहीं करता, ये नहीं बोला। उसको भी मालूम था कि सजदा तादीम की लफ्ज से किया जा रहा, इस वजह से बोला मैं बेहतर हूं, मैं बेहतर होकर कम करने वाले को सजदा नहीं करता। तो लिहाजा ये सजदे तादीमी था जो आदम अलैहि सलाम के सामने करवाया। अब मुफस्सिरीन की इसमें दो राय है। बाद मुफस्सिरीन ने कहा कि सजदे से मुराद वहां पर क्या है? खाली झुकाना है। फिर की निशीना के अल्फाज आए, फिर की निशीना यानी सबने हाल क्या है आदम अलैहि सलाम के सामने तमाम फरिश्तों ने झुका सा, खाली पीठ को झुकाया। ये मुफस्सिरीन की एक जमात है, लेकिन अक्सर मुफस्सिरीन ने सजदे आदम के ताल्लुक से जो तफसीर की है वज़ुल जबहती अला अर्श के अल्फाज इस्तेमाल किए, कि पैशानी को जमीन पर रखकर सजदा किया फरिश्तों, पैशानी को जमीन पर रखकर क्या किया फरिश्तों ने सजदा किया। और सजदा करने के बाद वो क्या हुआ? वो सजदे में आदम अलैहिस्सलाम की हैसियत क्या थी? तो मुफस्सिरीन इकराम ने लिखा है सजदा तो अल्लाह ही को किया, लेकिन वो सजदा का जो है ना आदम अलैहिस्सलाम की हैसियत क़िबले की, आदम अलैहिस्सलाम की हैसियत क़िबले की थी। आप नमाज पढ़ रहे हैं तो हुक्म है शराइत नमाज में से कि काबतुल्लाह की तरफ मुंह करके नमाज पढ़े, सजदा काबतुल्लाह की तरफ आपका हो, तो क्या सजदा काबे के लिए कर रहे हैं आप? काबे के लिए नहीं, सजदा अल्लाह ही के लिए हो रहा है, लेकिन मुंह किधर हो रहा है? काबे की तरफ। तो इसमें सजदा इबादत तो नियत, इबादत की नियत तो अल्लाह की है, लेकिन मकसूद काबे की तरफ है। काबे की तरफ क्यों सजदा? जब आप अल्लाह के लिए कर रहे हैं तो खुद अल्लाह फरमाना आयनमा कुल्लू फसमा वजहुल्लाह, तुम जहां कहीं भी देखो अल्लाह का अल्लाह ही है, हर तरफ अल्लाह है। तो फिर अल्लाह का मकसूद सिर्फ इबादत का दर्द देना नहीं था, इबादत के साथ ताजी का भी दर्द देना था, इसलिए भी है मुताय। देखो इबादत यकीनन सही है, लेकिन इबादत के साथ ताजी भी जरूरी है, वरना सिर्फ इबादत मकसूद होती तो अल्लाह की जात तो हर तरफ है, मकान में काबे की तरफ मौजूद नहीं है, काबे की तरफ मौजूद नहीं है, तो अल्लाह इबादत के साथ ताजी का भी दर्द देना चाह रहा था, इसलिए फरमाया सजदा तो मेरे लिए हो लेकिन काबे की तरफ मुंह करके इसलिए होंगे ताकि काबे की ताजी भी बरकरार रहे, काबे की ताजी भी बरकरार रहे। तो अजीजा ने मोहतरम अजमत और इबादत दोनों का सजदा, दोनों का यहां पर दर्ज दिया गया सजदे में। तो खुलासा है गुफ्तगू ये है कि आदम अलैहि सलाम को जो सजदा किया गया अक्सर मुफस्सिरीन की राय, मैं दोनों ही बातें कर रहा हूं ये भी वो भी, अक्सर मुफस्सिरीन जमहूर मुफस्सिरीन के नजदीक फरिश्तों ने नाक और पेशानी जमीन पर रखकर सजदा किया, और वो सजदे में हैसियत इबादत तो सजदा तो अल्लाह के लिए था, लेकिन आदम अलैहि सलाम की ताज़ीम और क़िबले का दर्जा आदम अलैहि सलाम, क़िबले का दर्जा आदम अलैहि सलाम का, जैसे आप क़िबले की ताज़ीम में क़िबले की तरफ मुंह करके इबादत नमाज पढ़ते हैं, उसी तरह ये आदम अलैहि सलाम का मामला। और वाकिया तो तफसीली है लेकिन मुख्तसर से वक्त में बात कर रहा हूँ कि जो है यूसुफ अलैहि सलाम का ज़माना है, वाकिया तो तफसीली है यूसुफ अलैहि सलाम की, लेकिन अहम बात जो मैं मज़मून से बताने को बताता हूँ, क़ुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है وَرَفَعَ أَبَوَيْهِ عَلَى الْعَرْشِ وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا، کہ جو ہے نا یوسف علیہ السلام کو پہلے بھائیوں نے ستایا بلکہ آپ کو نعوذ باللہ قتل کرنے کی سازش سے کنویں میں بھی ڈال دیے، لیکن وہ اتفاق ایسا ہوا کہ اللہ جسے بچانا چاہے اسے کون مار سکتا ہے، تو وہاں سے لوگ کنویں سے آپ کو لوگ نکالے لے جا کے مصر کے بازار میں بیچ دیے گئے، پھر ایک وقت ایسا آیا کہ یوسف علیہ السلام خود بادشاہ بن گئے، اور بادشاہ بن گئے تو ان کے والدین اور ان کے بھائی معذرت خواہی کرتے، والدین نہیں بھائی معذرت خواہی کرتے ہوئے آئے، والدین بیٹے سے ملنے آئے، मालूम हुआ मिस्र में सब ये समझ गए थे कि इंतकाल हो गया यूसुफ अलैहिस्सलाम का, वालिदैन भी ये समझ बैठे थे भाई ये तो,
लेकिन मालूम हुआ तो वालिदैन मिलने के लिए बेटे से बड़ा हाथ के लिए और भाई माजरत खाही करते हुए आए। यूसुफ अलैहि सलाम ने उनसे कोई इंतकाम नहीं लिया, बल्कि वालिदैन जो थे नीचे थे, आप तो सरीन मुल्क पर बैठे हुए थे यानी बादशाह के तख्त पर बैठे हुए थे, वालिदैन नीचे थे, वालिदैन को आपने ऊपर अपने तख्त पर बुला कर बिठा लिया। उसी की तरह विचारा करते हुए कुरान कहता है वारा पारा अबवैही अल अर्श के, जो है ना यूसुफ अलैहि सलाम ने अपने वालिदैन को अपनी बादशाहत के तख्त पर बिठाया। उसके बाद क्या हुआ?